अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों, सब बहन भाइयों। आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। ये एक्सीवेटर 220 कमाट शो। इसकी परफॉर्मेंस देखें, काम बहुत अच्छा कर रही है। पत्थर की कटाई की जा रही है, पहाड़ है बहुत बड़ा, इसकी कटाई की जा रही है। चीजल जो आगे से चीजल है ना, उसका मुंह ख़त्म हो चुका है। ये इतना हार्ड पत्थर है। दोस्तों, ये ब्रेकर लगाया हुआ, ब्रेकर की कटाई हो रही है। पत्थर आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये बहुत मजबूती पत्थर है। ये पहाड़ देखो, ये किधर किधर से काट काट कर नीचे आ चुकी है एक्सीवेटर। मेरे प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों एवं साथियों, सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करो, ताकि हर वीडियो आप दोस्तों तक वक्तन फ़वक्तन पहुँचती रहे। ये दोस्तों सेफ्टी के लिए ये बनाया गया। जब भी इधर बारिश होती है, पानी आएगा, तो ये उसी टाइम से ही उसकी सेफ्टी के लिए ये अलग से एक नाला बनाया गया है। जितनी भी बारिश होगी, इतना टाइम इधर पानी आपको नज़र नहीं आएगा। ये पानी का तकरीबन उसके नकास बनाया हुआ, उसी टाइम से इधर उधर चला जाता है। तो ये दोस्तों टिप्पर आ चुकी है, ये शावल से भी लोडिंग होगी। ये देखें,
इधर कर। दोस्तों ये टिप्पर अभी ये चावल से लोड की जाएगी। जो पत्थर उसने काटा हुआ है ये देखें,